अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम है अरसलान अली और आप इस वक्त देख रहे हैं ZM एवरी यूट्यूब चैनल। तो ये माशाल्लाह मैंने जावा की कॉलोनी लगाई हुई है। तो ये एक ही केज में मैंने जो है ना वो 15 पेड़ लगाए हुए हैं माशाल्लाह। तो ये इधर बहुत अच्छी ब्रीड कर रहे हैं माशाल्लाह। बेसिकली लोग रेकमेंड करते हैं कि इन्हें काफ़ी ज़्यादा स्पेस चाहिए होती है ब्रीड के लिए, लेकिन मेरे माशाल्लाह ये कॉलोनी जो है ना वो एक केज में ही जो है ना वो 15 पेड़ ठीक सर्वाइव कर रहे हैं माशाल्लाह। जी शुक्रिया।